दुबई में तूफानी बारिश और तूफानी बारिश के बाद सैलाब। नाजरीन, दुबई में पिछले 75 सालों में इतनी शदीद किस्म की बारिश नहीं हुई जैसी बारिश कल हुई है। अरबों रुपए के घर जिनके ऊपर अरबों रुपया लगाया गया था वो पानी के अंदर डूब गए। नाजरीन, करोड़ों रुपए की गाड़ियां, पोर्शे क्या, फरारी क्या, पानी के अंदर डूब गई। दुबई जिसको जदीद टेक्नोलॉजी से बनाया गया है वो शहर भी पानी के अंदर डूब गया। नाजरीन, दुबई की सड़कों का हाल ऐसा था जिस तरीके से कराची की सड़कों का हाल होता है बारिश के बाद। जब कराची में बारिश होती है तो लोग कहते हैं कि यार सड़कें गीली हो गई, सड़कें गीली हो गई। जब लाहौर में तूफानी बारिश होती है तो लोग कहते हैं कि सड़कें गीली हो गई, सड़कें गीली हो गई। नाजरीन, अब आपके सामने है दुबई जिसको जदीद टेक्नोलॉजी के साथ बनाया गया है और पूरी दुनिया का वो टूरिस्ट स्पॉट है, वो पानी के अंदर भीग गया। नाजरीन, आप लोग तस्वीर भी मुलाहिजा फरमा सकते होंगे। लोगों ने करोड़ों अरबों रुपए के घर खरीदे और उनके घरों के बेसमेंट पानी से भर गए। लोगों की गाड़ियां गड्ढों के अंदर गिर गई, पानी के अंदर गिर गई, सैलाब की जद में आ गई। नाजरीन, इस वक्त पूरा दुबई सैलाब का मंजर पेश कर रहा है। हम दुआ करते हैं कि हमारा मुसलमान मुल्क यूएई खैरियत से हो और दुबई भी खैरियत से हो, उधर के लोगों को कोई नुकसान ना पहुंचे। कोयटा में भी तूफानी बारिश होने वाली है। तमाम कोयटा वालों से गुजारिश है कि खुदा अपना ख्याल कीजिएगा। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।